नमस्कार दोस्तों, किटूज़ हैप्पी होम में आपका फिर से स्वागत है। आइए जानते हैं खाते वक्त क्यों नहीं बोलना चाहिए। खाना खाने से जुड़े बहुत से नियमों के बारे में आप भी जानते होंगे और उनमें से कुछ नियमों का पालन भी करते होंगे ताकि आपका भोजन अच्छे से पच सके और आपकी सेहत को पूरा फ़ायदा पहुंचा सके। लेकिन क्या आप जानते हैं खाते वक्त बात क्यों नहीं करना चाहिए? क्या आप भी खाना खाते वक्त बात करने से खुद को रोक नहीं पाते हैं और इस वजह से कई बार आपको अचानक खांसी भी आने लगती है? अगर आपके साथ ऐसा होता है और आप इसे मामूली बात समझते हैं तो ऐसा मत सोचिए, क्योंकि खाते वक्त बोलना बहुत खतरनाक भी हो सकता है। इसीलिए आज मैं आपको इस बारे में बताने जा रही हूँ। खाना खाते समय भोजन और लार मिलकर खाने को पचाने की क्रिया शुरू करते हैं, लेकिन उस दौरान बोलने से मुंह में हवा चली जाती है और डाइजेशन की प्रक्रिया खराब हो जाती है, क्योंकि हवा पाचन क्रिया को बाधित कर देती है। इसीलिए कहा जाता है कि खाने को चबाने के दौरान मुंह को बंद रखना चाहिए ताकि खाना अच्छे से चब सके और उसका पाचन सही तरीके से हो सके। हमारे गले में दो नलियाँ होती हैं, भोजन नली और श्वास नली। इनमें से भोजन नली पेट से जुड़ी होती है और श्वास नली फेफड़े से जुड़ी होती है। जब हम कुछ खाते हैं तब भोजन नली खुलती है और श्वास नली बंद हो जाती है, जिससे खाना भोजन नली में ही जाता है। लेकिन खाने के दौरान बात करने से श्वास नली भी खुल जाती है, जिससे खाना श्वास नली में फंस सकता है। इसे चोकिंग या दम घुटना कहा जाता है, क्योंकि श्वास नली में खाने का टुकड़ा फंसने से सांस लेने में तकलीफ होने लगती है और अगर तुरंत मदद ना मिले तो खाने का छोटा सा टुकड़ा भी इंसान की जान ले सकता है। अब आप समझ गए होंगे कि खाते समय बोलना या हंसना कितनी बड़ी मुश्किल का रूप ले सकता है। इसीलिए बिना बोले चबा चबा कर मुस्कुराते हुए खाने की आदत डाल लीजिए, ताकि आए दिन होने वाली डाइजेशन से जुड़ी परेशानी काफ़ी हद तक कम हो सके। उम्मीद है कि खाते वक्त क्यों नहीं बोलना चाहिए ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपके लिए फ़ायदेमंद भी साबित होगी। ऐसी और भी छोटी मगर मोटी बातें जानने के लिए आप मेरे चैनल के साथ बने रहें और जिन्होंने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। धन्यवाद दोस्तों।